वेलकम टू स्टैंडर्ड एकेडमी। दिस इज अवर लेक्चर नंबर 8, क्लास 9 मैथमेटिक्स, एक्सरसाइज 1.6। टुडे टॉपिक इज ग्रामर रूल। सो नाउ लेट्स स्टार्ट विद द क्वेश्चन 4 6, व्हिच इज अबाउट ग्रामर रूल। 4x प्लस y व्हिच इज इक्वल टू 9 माइनस 3x माइनस y व्हिच इज इक्वल टू माइनस 5। सो फर्स्ट वी हैव टू ट्रांसफॉर्म इनटू मैट्रिक्स। So the linear equation and now transform into matrix. So this 4 minus 3 is become x column and this is the y column. So the variables in one matrix x, y are the variables. So there we have to form the variable matrix and now this is the equality matrix. So now we have to find x, y, the value of variables by Cramer rule. So first we have to know about the formula of the x and y. X is equal to Ax matrix determinant over A determinant and y is equal to Ay determinant over A determinant. So first we have to find A determinant. So A is what? 4, 1, minus 3, minus 1, 4, 1, minus 3, minus 1. We will multiply these two diagonal elements, 4 multiply by minus 1 and then multiply these two elements. So 4 multiply by minus 1 minus 4 and minus of the formula and then minus 3 multiply by 1. So minus minus plus 3 ones are 3. So 4 minus minus 4 plus 3. Always we have to add the terms which have and plus minus, always the sign will be put with a greater number. So here the 4 is greater one, so we have to put the sign in answer of minus. So A determinant is equal to minus 1. Now we have to find Ax. So Ax is what? We have to replace the x, Ax as x. So we have to replace x column with the equality matrix. X column or the equality column. So Ax is replacing 4, 3. 4, 3 is replaced by 9 minus 5. So here 9 minus 5, 1, 1. Y column will remain same because we have to find x. So we have to replace x column by the equality column or equality matrix. So this minus 4, 4 minus 3 will be replaced by 9 minus 5. So 9 minus 5, 1 minus 1. And now we have to find determinant because of x is equal to Ax determinant or A determinant. So multiplying these two diagonal elements. So 9 multiplied by minus 1 and minus of the formula minus 5 multiplied by this 1. So 9 ones are 9 and plus minus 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 9 and minus minus plus 5 ones are 5. So we have to subtract the smaller quantity from the greater one. So minus 9 plus 5 which is equal to minus 4. So we have find Ax and A determinant. So now we have to find x. So x is equal to Ax mod Ax determinant over A determinant. So minus 4 or minus 1, minus will cancel with the minus. So 4 answer for the x. 4 is the answer for the x. Now we have to find Ay. So we have to replace the y column with the equality matrix or equality column. So minus 1 minus 1 will be plus 9 minus 5. So this Ay matrix become Ay is equal to 4 minus 3, 9 minus 5. And now we have to take the determinant of Ay because of y is equal to Ay determinant or A determinant. So multiplying these two, 4 multiplied by minus 5 and then minus minus 3 multiplied by 9. So this is 4 5s are 20, minus 20, minus minus plus 3 7s are 20, 3 9s are 27 and Ay is equal to 7. Now y is equal to Ay determinant or A determinant which is equal to 7 or minus 1 and then y is equal to minus 7. So the value of x, y are 4 minus 7. अब दूसरी एग्जांपल लेते हैं क्रैमर रूल की। मैन लीनियर इक्वेशन गिवन है 3x - 4y व्हिच इज इक्वल टू 4x + 2y व्हिच इज इक्वल टू 8। इसको ट्रांसफॉर्म करेंगे मैट्रिसेस में। सो x का मैट्रिक्स x कॉलम बनेगा, y का y कॉलम बनेगा और x y वेरिएबल मैट्रिक्स और देन इक्वल टू इक्विलिटी और कांस्टेंट मैट्रिक्स।
सो हमें पता है कि x का जो फार्मूला है जो x को हमें क्रैमर रूल से निकालना है उसके लिए होता है ax mod और a mod सो a डिटरमिनेंट हमने ax डिटरमिनेंट और a डिटरमिनेंट निकालना है फिर y के लिए ay और a डिटरमिनेंट निकालना है ay डिटरमिनेंट सबसे पहले हम a डिटरमिनेंट निकालेंगे अगर a डिटरमिनेंट नॉन जीरो हो नॉन सिंगुलर हो सो हमारे पास फर्दर आंसर रेजोल्यूशन पॉसिबल होता है अगर ये जीरो हो जाए तो सॉल्यूशन पॉसिबल नहीं होता सो a mod या a डिटरमिनेंट इज इक्वल टू 3 minus 4 1 2 व्हिच इज इक्वल टू 3 2 जा 6 minus 4 1 जा 4 व्हिच इज इक्वल टू 10 सो a डिटरमिनेंट हमारे पास क्या है 10 है नॉन जीरो है सो हमारे पास x और y की वैल्यू निकालना पॉसिबल है सो ax फाइंड आउट करेंगे ax व्हिच इज इक्वल टू x x कॉलम को रिप्लेस करेंगे b मैट्रिक्स से या b मैट्रिक्स से जब हम क्या करेंगे 3 1 को रिप्लेस करेंगे 4 8 से तो ये देखिए 3 1 की जगह मैंने क्या कर दिया 4 8 रिप्लेस कर दिया और minus 4 2 वैसे ही रहा सो 4 8 minus 4 2 सो 4 मल्टीप्लाई बाय 2 एंड देन minus 8 मल्टीप्लाई बाय 4 सो यहां पे 8 4 2 जा 8 और 8 4 जा 32 minus minus plus सो अगर इनको सम करें तो ये 40 आता है अब हमारे पास x की वैल्यू निकालने के लिए बेसिक फार्मूला है ax डिटरमिनेंट और a डिटरमिनेंट सो ax हमारे पास 40 आ गया और a डिटरमिनेंट हमारे पास 10 आ गया 0 0 से कैंसिल आउट हो गया सो हमारे पास x की जो वैल्यू है वो क्या है 4 आ गई है अब ay फाइंड करना है सो ay के लिए हम क्या करेंगे y कॉलम को कांस्टेंट जो हमारे पास इक्विलिटी मैट्रिक्स है उसे रिप्लेस करेंगे सो हमारे पास minus 4 2 व्हिच इज इक्वल टू अब ये 4 और ये 8 2 8 से रिप्लेस हो जाएगा जब ये रिप्लेस होगा तो हमने ay डिटरमिनेंट लेना है डिटरमिनेंट साइन पुट करने हैं डिटरमिनेंट में इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास 8 मल्टीप्लाई बाय 3 हो जाएगा minus 4 मल्टीप्लाई बाय 1 हो जाएगा 8 मल्टीप्लाई बाय 3 24 24 minus 4 व्हिच इज इक्वल टू 20 सो अगर हमें y निकालना हो तो वो ay और a डिटरमिनेंट होता है सो ay की वैल्यू हमारे पास 20 है और a की वैल्यू हमारे a डिटरमिनेंट की वैल्यू हमारे पास 10 है सो y इज इक्वल टू 2 देन हमारे पास x और y दोनों के आंसर हमारे पास क्या हो गए हैं 4 2 अब जो वर्ड प्रॉब्लम है क्वेश्चन नंबर 5 से लेकर और क्वेश्चन नंबर 2 से लेकर 6 तक ये बहुत इंपॉर्टेंट है पैटर्न बोर्ड के लॉन्ग क्वेश्चन के लिए और पीटी बोर्ड में भी दोनों बोर्ड्स के लिए तिहाई अहमियत के हामिल हैं सो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2 है जिसको कहा गया कि क्रैमर रूल से भी करें और इन्वर्जन मेथड से भी करें सो मैं कुछ क्वेश्चंस को क्रैमर रूल से करूंगा और कुछ को इन्वर्जन मेथड से करूंगा और अगर ये पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में आए तो आपने क्रैमर रूल और इन्वर्जन मेथड दोनों करने हैं सो क्वेश्चन है कि अरे एक रेक्टेंगल है जिसकी लेंथ 4 टाइम है उसकी विड्थ की तो यहां डायग्राम से अगर आप करते आप फिगर से देखें तो ये मेरे पास लेंथ है और ये इसकी विड्थ है तो लेंथ को 4 टाइम करें तो ये हमारे पास क्या बनती है विड्थ बनती है सो यहां से अगर मैं लेंथ को 4 से मल्टीप्लाई करूं तो ये विड्थ के बराबर हो जाती है 4x 4 मल्टीप्लाई बाय x व्हिच इज इक्वल टू y सो 4x इज इक्वल टू y अगर y को इस साइड शिफ्ट करूंगा तो 4x minus y व्हिच इज इक्वल टू इक्वेशन नंबर 1 सो अब वो कह रहे हैं कि इस रेक्टेंगल का जो पैरामीटर है वो 150 सेंटीमीटर है सो पैरामीटर व्हिच इज इक्वल टू पैरामीटर का फार्मूला होता है 2 टाइम लेंथ प्लस 2 टाइम विड्थ व्हिच इज इक्वल टू पैरामीटर सो 2 टाइम लेंथ 2 टाइम लेंथ इज इक्वल टू x एंड 2 टाइम विड्थ विड्थ इज इक्वल टू y सो व्हिच इज इक्वल टू पैरामीटर पैरामीटर इज गिवन इन 150 सेंटीमीटर सो इक्वेशन बन गई है 1 और 2 1 और 2 को जब मैट्रिक्स फॉर्म में ट्रांसफॉर्म करेंगे सो x का कॉलम बनेगा y का कॉलम बनेगा और फिर हमारे पास x y वेरिएबल का और उसके बाद हमारे पास कांस्टेंट जो इक्विलिटी के मैट्रिक्स है वो 0 और 150 है सो इन्वर्जन मेथड से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा रहा है तो इन्वर्जन मेथड ax इज इक्वल टू b होता है ax व्हिच इज इक्वल टू b अगर हम a इनवर्स से दोनों साइड पे मल्टीप्लाई करें तो x इज इक्वल टू a इनवर्स टाइम b होता है अब सबसे पहले इनवर्स की वैल्यू निकालनी है कि a इनवर्स क्या होता है a इनवर्स इज इक्वल टू एडजॉइंट a और a डिटरमिनेंट सबसे पहले जब भी इनवर्स निकालना हो तो हम क्या निकालते हैं a डिटरमिनेंट निकालते हैं तो a डिटरमिनेंट व्हिच इज इक्वल टू a a determinant of the value of matrix of the A so 4 minus 1 2 2 which is equal to 4 multiplied by 2 A and minus minus 1 multiplied by 2 or 2 multiplied by minus 1
which is equal to 4 2s are 8 and minus minus plus which is equal to 2. So A determinant which is equal to 10. So now we have to find the adjoint of A. So adjoint of A is equal to adjoint of A matrix which is equal to 4 minus 1 2 2. This is equal to adjoint of A, which is adjoint of A of the A matrix value 4 minus 1 2 2. And now adjoint, what is that adjoint? How can we find that adjoint? We already learned that. So we have to replace these two value and 4 replaced by 2 and 2 replaced by 4 and then changing the sign of other element. So 1 become plus 1 and minus plus 2 become minus 2. So A inverse, which is equal to adjoint A or A determinant. So A inverse is adjoint of this adjoint 2 minus 2, 1 minus 2 and A determinant which is equal to 10. 1 by 10 then we have find the A inverse. So A inverse, now we have to find the X. So X is equal to A inverse times B. So A inverse already find and then multiplying this one in B. So we have multiply these two. So then multiply 2 multiplied by 0 plus 1 multiplied by 150 and minus 2 multiplied by 0 plus 4 multiplied by 150 which is equal to X is equal to 1 by 10 and then 0 multiplied by 2 which is equal to 0, 1 multiplied by 150 which is equal to 1. So X is equal to 1 by 10 0 plus 150 because 1 multiplied by 150 is 150 and then 0 plus 4 multiplied by 150 is 600. So 0 plus 150 which is equal to 150 and 0 plus 600 which is equal to 600 and then divided by 10 which is equal to 150 over 10 divided 600 divided by 10 and 0 will cancel with 0 and then it is equal to 15 and then is equal to 60. So X equal हो गया है 15 और 60 के. So X matrix हमें पता है कि X हमने किसके लेट किया हुआ है, X Y के equal लेट किया हुआ है. तो X matrix की जगह उसकी value put करेंगे X Y. So हमने पढ़ा अगर दो matrix equal हो तो उनकी corresponding entries भी equal होती हैं. तो X is equal to 15 हो गया और Y is equal to 60. So इस question को grammar rule से भी करना है और inversion matrix से, inversion matrix से मैंने solve किया है, grammar rule से आप लोगों ने करना है. क्वेश्चन नंबर 3 है कि एक रेक्टेंगल गिवन है और कहते हैं द डिफरेंस बिटवीन द टू साइड ऑफ रेक्टेंगल इज 3.5. सो हमने लेट कर लिया कि रेक्टेंगल है जिसके साइड एक्स वाई हैं और उनके दरमियान डिफरेंस जो है वो 3.5 सेंटीमीटर है एंड इट्स पैरामीटर इज 67. पैरामीटर भी हमें गिवन है वो 67 है. तो पैरामीटर का फार्मूला हमें पता है, 2 टाइम length plus 2 times width is equal to parameter. So हमारे पास दो equation, linear equation आ गई. Linear equation को transform करेंगे matrix equation में. So x का column और y का column बनाएंगे, फिर x y variable, फिर उसके बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, constant matrix के बराबर आएगा. So a x is equal to b. So a आपके पास क्या है, x is equal to a inverse times b हो जाएगा. A inverse which is equal to आपके पास adjoint of a और a mod होता है. So सबसे पहले हमने क्या फाइंड करना है, a determinant फाइंड करना है. a determinant which is equal to 1 multiply by 2 and then minus 1 multiply by 2 which is equal to 1 minus minus plus which is equal to 2, 2 plus 2 which is equal to 4. So now we have to find the adjoint of a matrix. So adjoint of a matrix is, adjoint of a is adjoint of a matrix. So a matrix एडजॉइंट में इन दोनों की जगह चेंज करते हैं और इन दोनों के साइन चेंज करते हैं. सो हमने इन दोनों की जगह चेंज कर दी है, 2 1 की जगह और 1 2 की जगह रिप्लेस कर दी है और देन इनके साइन माइनस 1 प्लस 1 हो गए और प्लस 1 प्लस 2 माइनस 2 हो गए. सो ए इनवर्स इज व्हिच इज इक्वल टू 1 ओवर 4 टाइम ऑफ द एडजॉइंट ऑफ ए. सो 2 1 माइनस 2 1 which is equal to a inverse. अब a inverse अगर हमें find कर लें, so हमने x की value find करनी होती है, x matrix find करना होता है, which is equal to a inverse times b. so a inverse ये आ गया और b हमारे पास ये है. so a inverse times b को multiply करेंगे a inverse b. 1 by 4 inverse of the adjoint of that matrix in that b. so multiplying this first row, first column, 2 multiplied by 3.5 plus 1 multiplied by 67, then minus 2 multiplied by 3.5 plus 1 multiplied by 67. 3.5 को अगर 2 से multiply करेंगे calculator से तो ये 7 आएगा और 1 को 67 से multiply करेंगे तो 67 आएगा.
और -2.1 -2 को मल्टीप्लाई करें 3.7 आएगा और +67 आएगा। अब अगर इन दोनों को हम ऐड करें तो इससे 74 आएगा, 7 + 67 व्हिच इज इक्वल टू 74 एंड -7 + 67 व्हिच इज इक्वल टू 60। अब 1/4 ये टर्म इससे डिवाइड हो रही है तो 1/4 को इससे डिवाइड करना है, 74 / 4 विद 60/4 एंड देन अगर इन दोनों को डिवाइड करें हमारे पास 18.5 आता है और उसके बाद अगर इन दोनों को डिवाइड करें विच इज इक्वल टू 15। सो एक्स मैट्रिक्स की हमारे पास वैल्यू है एक्स वाई विच इज इक्वल टू एक्स मैट्रिक्स, एक्स मैट्रिक्स की वैल्यू मैंने पुट कर दी है एक्स और वाई विच इज इक्वल टू 18.5 और 15। सो एक्स इज इक्वल टू 18.5 इक्वल मैट्रिक्स है तो इक्वल मैट्रिक्स की एंट्री भी इक्वल होती है, एक्स इज इक्वल टू 18.5 और वाई हमारे पास क्या आ जाएगा 15 आएगा। अब अगर इन दोनों को जैसे हमने कहा था डिफरेंस करें एक्स माइनस वाई विच इज इक्वल टू एक्स की वैल्यू हमारे पास है 18.5 - 15 विच इज इक्वल टू 3.5। सो हमारा आंसर जो है वो कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। सो ये क्वेश्चन आपने लिखना नहीं है, नोट नहीं करना, ये आप लोगों को समझाने के लिए यहाँ तक इसका आंसर है। सो इस पांच, ये जो पांच क्वेश्चन है इनको हमने दोनों मेथड से करना है, क्रैमर रूल से भी और इन्वर्जन मेथड से भी। सो कुछ क्वेश्चन इनमें से मैं इन्वर्जन मेथड से करूंगा और कुछ क्रैमर रूल से करूंगा। आज का लेक्चर यहाँ पे एंड करते हैं। अगर आज का लेक्चर आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।